हेलो गाइस, मैं हूं दीपक और मेरे ब्लॉग में आपका स्वागत है। गाइस एक बात बता, मैंने लॉन्ग वीडियो डाली थी पर मेरे जितने भी सब्सक्राइबर है, अरे कम से कम आप लोग तो देख लेते, लाइक कर देते, शेयर कर देते और कोई नया कोई बंदा देखता तो वो सब्सक्राइब कर लेता। पर मेरी वीडियो उसने देखा ही, लॉन्ग वीडियो डाली थी मैंने, 3 मिनट की लॉन्ग वीडियो, और इतनी अच्छी वीडियो थी। मेरी छोटी सी गुड़िया भी थी, आपको मैंने दिखाया, बोला भी था मेरी छोटी सी गुड़िया है, देखो कितनी प्यारी गुड़िया है। लेकिन किसी ने देखा ही नहीं मेरे चैनल को, किसी ने लाइक व्यू ही क्या देखा है नहीं, तो मैं क्या लाइक बोलूँगा। मेरी लॉन्ग वीडियो की जगह देखो और बताओ कि कैसे लगी आपको वो वीडियो। ठीक है गाइस, कमेंट करके जरूर बताना।